चिल्ड्रन बेबी एंड मैटरनिटी एक्सप्रो का 6वां एडिशन हुआ संपन्न। इस मौके पर मुख्य अतिथि के तौर पर बॉलीवुड अभिनेत्री ईशा देओल और उनके पति भरत तखानी पहुंचे। मुंबई के गोरेगांव स्थित बॉम्बे एग्जीबिशन सेंटर में के हॉल नंबर 3 में इसका आयोजन किया गया था। इस एग्जीबिशन में 12 देशों के बिजनेसमैन पहुंचे। छोटे बच्चों, नवजात शिशुओं व जन्मजात शिशुओं के लिए उपयोग में आने वाली वस्तुओं का एग्जीबिशन रखा गया था, जिसमें देश ही नहीं बाहर देश के व्यापारी भी अपने प्रोडक्ट का एग्जीबिशन लगाए थे। इस मौके पर जानकारी देने के लिए जिग्गी जॉर्ज, अजय अग्रवाल, योगेश मद्रास, अभिजीत मुखर्जी सहित कई बड़े उद्योगपति मौजूद हुए। इस एग्जीबिशन का आयोजन UVM इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ने किया था। Our daughter was now 6 months
just by walking in, I saw such amazing stuff on display. I think once I've done from here, I would love to, you know, have a tour of everything. And it's really nice that in our country, we have so much now. I remember when I was a kid, in the 80s, only when my parents could travel abroad or when you go abroad, we get really cool imported things. Now it's not that way. We have everything here and made in our country as well. So I'm really proud of India and for all of you for, you know, having all of us new parents have this amazing opportunity to pick up all that wonderful things for us. Thank you, ma'am. And now the Christmas soldier will say from the best and only exhibition that is happening for child and baby maternity business development in the country. As Yogesh rightly talked about, it is one and only platform where all the buyers and the brands can meet each other and kind of exchange their clothes and probably build the market even better. In fact, Isha rightly pointed out one very important parameter when we talked about the really countries developing and from 80s to 90s when we look at the way baby development availability was concerned, actually nothing. I can only tell you that I'm a father, like my sister was a very good thing from 2006. Even then there was nothing. If you wanted to buy a pram, etc., you have to really go to the local market to find something which is not there. So there were two kind of products that were available. One which was imported, the other one which is and the difference was quite startling. I think from that level onwards, when you look at today, and I can say for our company people, they have kind of provided everything that a global giant has right here in India. Same quality, same. कैसी एक्सपीरियंस है? सबसे पहले यहाँ का एसोसिएशन के बारे में बताइए जी. आई थिंक ये एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है और 6 साल हो गए इसको लेकर. एंड आई थिंक जैसे मैंने पहले भी कहा कि हम लोग नए पेरेंट्स हैं और वी बोथ आई थिंक बॉर्न इन दी आई थिंक नो आई नो वी बोथ आर बॉर्न इन दी 80s. सो वो टाइम पे हमारे पेरेंट्स या तो अब्रॉड जाए या तो एक दो दुकानें थे जहाँ पे इम्पोर्टेड स्टफ मिलता था या कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी, यू नो, समथिंग यूज टू गेट फॉर किड्स. बट राइट नाउ आई एम हैविंग अ बॉल ऑफ अ टाइम बाइंग द मोस्ट अमेजिंग प्रोडक्ट्स एंड यू नो स्टफ फॉर माई डॉटर राध्या. वी डोंट हैव टू ऑलवेज ट्रैवल अब्रॉड एंड देन पिक अप थिंग्स एंड कम. आई एम वेरी प्राउड ऑफ आर कंट्री एंड प्राउड ऑफ यू नो ऑल ऑफ यू ऑल फॉर having something like this here itself in every city in our country. And for parents like us, it's a privilege. तो मैम राध्या के बारे में कुछ आप बातें कुछ शेयर करना चाहेंगे? आप और राध्या के बीच 6 महीने की हो गई है, 6 महीने की हो गई है और she just fills up my entire day, night is all filled up just by my daughter. And both of us are you know, we feel complete as a couple now that we have Radhya. She's I would say the outcome of the love we both have for each other, and she's just all of love. That girl is a very touch wood, with the grace of God, she's a happy kid, smiley kid. So whenever you all meet her, you all will know what I'm saying. भरत सर, आपसे जानना चाहेंगे, जब ईशा मैम प्रेग्नेंट थी तो जो है हस्बैंड भी उतना ही प्रेग्नेंट होता है जैसे उनका ख्याल रखने के लिए? तो दैट्स मी 9 months आई वाज प्रेग्नेंट विद हर, सो शी सेड वाज ओके. Means I think that was like a very good transition feel for me also, where actually I wanted to give her all the time and energy of myself, and I enjoyed every bit of it. And now after that, I think that after Radha coming into our life and into our world, I think every day spent with her and listening to her tantrums and dealing with her, whatever it was, but it was all with love. And today Radha fills up every single morning of ours to the night. We're just looking forward to spending our whole day with her, basically. क्या चेंजेस चेंज हो गया है पहले और अभी? माय बेबी इज राध्या. वेल, घर में अभी बहुत और आवाज़ है और यू नो लॉट ऑफ हलचल इन द हाउस, कंटिन्यूसली समथिंग और द अदर्स हैपनिंग. और चेंजेस यही कहूँगी, अभी हम लोग शुरू से एक रूटीन लाइफ जीते हैं भरत और मैं, टाइमिंग के हिसाब से. अभी राध्या का रूटीन संभालना और यू नो उनके लिए रोज़ कुछ नया
you know, trying something new for her to eat. There's so much to do when you're a mother. It's beautiful. Right. Media में आजकल इसको लेकर कितने each parent to the way they want to do it. I don't want to comment on anyone. But personally, both of us हम दोनों हमेशा you know, we're not in the face all the time. Private. We are quite private as a couple, and I want my daughter to have. I know it's not going to be possible, like it wasn't possible for me being so and so's daughter, but as much as possible, I want her to have a normal upbringing. And जब जरूरी हो आएगी सामने, लेकिन not in the face. तो ईसा मैम जब एंट्री कर रही थी एग्जीबिशंस में तो कुछ ऐसे बहुत सारे बच्चों के सब रख लिया तो कुछ ऐसा फेस आपके हाँ ये मुझे लेना चाहिए मैंने दो चीज ऑलरेडी देख लिया है आई वांट एक वेरी सुंदर फीडिंग चेयर था और एक छोटा ट्रक विद राइडर दीज टू थिंग्स आई हैड ऑलरेडी सेट माय आईज ऑन तो ईशा मैम बॉलीवुड से बहुत टाइम से ब्रेक ले चुकी है तो पूरा लोगों के बीच में आने के लिए तैयार है दिख सकते हैं जी जरूर यू नो इट्स माय प्रमोशन ऑलवेज गिवन टू शी ऑलवेज हैव अ प्रमोशन व्हेनेवर शी वांट्स शी कैन ऑलवेज बी देयर ईशा जैसे करीना का कल एक फिल्म का ट्रेलर लॉन्च हुआ तो क्या आप भी बड़े पर्दे पर इसी तरह धमाकेदार एंट्री करने वाली अगर कुछ इस बार धमाका तो मचते रहता है आई मीन यू नो आई हैव जस्ट डन अ शॉर्ट फिल्म आफ्टर अ लॉन्ग गैप and it was a lot of fun and you know it will be releasing soon definitely agar koi acha script mile jo main theek hai main kahungi ki abhi main ye time nikal ke ye film passionately karna chahungi to zarur karungi but it has to be really worth my time and energy तो जिस तरह से बच्चियों के लिए और महिलाओं के लिए उनकी सुरक्षा को लेकर भी बहुत सारी बातें सामने आई थी तो पीएम मोदी ने भी बहुत सारे एक्शंस लिए हैं बहुत सारे कानून सामने आए हैं तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे कितनी खुशी की बात है कि भारत में रह के जब लोगों को जस्टिस की बात करें तो वो चीज़ें पीएम मोदी ने बहुत सारी चीज़ें सामने लाई ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मैटर है और अब जाके उसका कुछ आउटकम आ रहा है और दिस हैज़ टू बी टेकन वेरी सीरियसली एंड ऐसे हरकतें होनी ही नहीं चाहिए एंड वीमेन हैव टू बी रिस्पेक्टेड अ लॉट बिकॉज वी वीमेन आर द वंस हु गिव बर्थ हु आर वेरी स्ट्रॉन्ग वी आर होम मेकर्स वी कैन हैंडल अ प्रोफेशन वी हैंडल इमोशनली ऑल द मेन एट होम एंड एवरीथिंग एंड वी आर नो लेस देन शुडंट बी ट्रीटेड एनी लेस देन अ गॉडेस इन आर कंट्री हम दुर्गा माँ को प्रे करते हैं और ऑन दी अदर हैंड यू नो पीपल आर डूइंग दिस काइंड ऑफ वेरी अनकूथ थिंग्स सो फर्स्ट ऑफ ऑल एडुकेट करना ज़रूरी होता है बहुत लोग बिना मतलब के बिना जाने करते हैं सो फ्रॉम अ वेरी यंग एज फ्रॉम विलेजेस टू एवरीवन लड़कों को सिखाना चाहिए कि एक औरत को आप वर्शिप करो और खुश रखो रिस्पेक्ट हो या हमने ईशा जी को अप्रोच किया बिकॉज वो रिसेंट मॉम है और हम भरत जी को उनके हस्बैंड को बहुत अच्छी तरह जानते हैं और भरत जी को बहुत अच्छी तरह जानते हैं तो जब भी हमने उनसे बात की तो वो बहुत एक्साइटेड थी एग्जीबिशन के बारे में बिकॉज जैसे आपने सुना उनको कि वो बोल रही जब भी वो ग्रो हो रही थी तभी ये सारे प्रोडक्ट्स नहीं थे आज ये सारे प्रोडक्ट्स इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहे हैं बाहर से आ रहे हैं और अपनी इंडस्ट्री भी इतनी अपग्रेड हो गई को क्वालिटी प्रोडक्ट्स उनको देखने मिले इनफैक्ट उन्होंने बहुत सारा टाइम स्पेंड किया यहाँ पे इधर बहुत सारे एग्जीबिटर्स से इंटरेक्ट करके बहुत सारे प्रोडक्ट्स पे इंटरेस्ट दिखा के आई थिंक दैट्स आई एम वेरी हैप्पी शी केम एंड शी इंटरेक्टेड विद सो मेनी एग्जीबिटर्स दैट्स अ गुड थिंग सर आपने ये आपको ये आइडिया कहाँ से आया कि इस तरह की मतलब चीजें हमें इंडिया में लानी चाहिए जिससे कि मतलब जैसे ईशा ने भी कहा कि पहले ये सब चीजें नहीं थी बच्चों के लिए लेकिन अब बहुत सारी चीजें अवेलेबल है बहुत सारे प्रोडक्ट्स है खेलने के लिए फिर बहुत सारी चीजें तो आपके पास ये आइडिया कैसे आया और कैसे थॉट आपके दिमाग में अगर आप कुछ शेयर करना चाहते हैं तो ये UBM जो हमारा कंपनी है वी आर अ ग्लोबल कंपनी है लंदन लिस्टेड कंपनी और ये हमारा ये सेम CBME फेयर करके चाइना में होता है ये इससे 50 टाइम्स बिगर फेयर है और उधर सारे ये जो मैन्युफैक्चर है ये सब उधर जाते हैं तो वहाँ से आइडिया पिक करके ये हमने इंडिया में लॉन्च किया क्योंकि हमको ये फेयर यहाँ पे इंडिया में लाके इंडियन इंडस्ट्री को बढ़ावा देना था और इंडियन कंज्यूमर्स भी बहुत अपग्रेड हो रहे हैं आप देखो आपका इनकम लेवल बढ़ रहा है और सबके पेरेंट्स अभी डबल इनकम है सो दे अपने बच्चों के लिए ज़्यादा परवरिश के लिए दे डोंट वांट टू कॉम्प्रोमाइज़ हमारे बचपन में हम लोग ने भी जब भी हम लोग
होममेड प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, लेकिन अभी उनको ब्रांड्स, अच्छे ब्रांडेड प्रोडक्ट्स, अच्छे क्वालिटी प्रोडक्ट्स चाहिए जो आज इंडस्ट्री अफोर्ड कर सकती है और जो पीपल अफोर्ड कर सकते हैं, इसीलिए हम लोगों ने एग्जीबिशन यहाँ पे लाया। यहाँ पे बहुत सारे स्टॉल्स हैं, किस तरह का रिस्पॉन्स मिला है आपको और कैसे मतलब बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इनफैक्ट ये शोच बोल रहा हूँ सिक्स ईयर है, अराउंड 150 से ज़्यादा एग्जीबिटर्स, 400 से ज़्यादा ब्रांड्स यहाँ पे है, 12 कंट्रीज से आए हुए हैं, प्लस अपना इंडियन इंडस्ट्री भी यहाँ पे पूरा शोकेस और पूरा बेबी केयर एंड टू एंड से मुझे अगर देखा जाए आपका बेबी केयर प्रोडक्ट्स है, कॉस्मेटिक्स है, बेबी के आपके डायपर से लेके टॉयज से लेके नॉलेज बढ़ावा देने के लिए गेम्स है, अलग अलग थिंग्स है, तो पूरा एंड टू एंड और 0 to 11 सेगमेंट प्लस गारमेंट्स, उसका किड्स फैशन भी है यहाँ पे, सो सब कुछ यहाँ पे देखने मिलेगा। So how you get the response from the Indian government regarding the taxation policy, policy related business strategy? So I would say from tax perspective, it is good that GST has been implemented now, because GST की वजह से तब free movement of goods हो गया है, अलग अलग states में अलग अलग taxes थे, वो सब कम हो गया, so industry के लिए वो बढ़ावा मिलेगा, plus GST की वजह से ये अभी जो sector बहुत unorganized था, जो local हो रहा था, अभी वो organized हो गया, हो रहा है, so ज़्यादा से ज़्यादा more organized players आ रहे हैं, तो उसकी वजह से industry को और बढ़ावा मिलेगा long term में। जो है एग्जीबिटर्स वो सारे रिनोन्ड एग्जीबिटर्स है, हम लोग जो देखते हैं जो अप्रोच ही करते हैं बहुत रिनोन्ड एग्जीबिटर्स को ही करते हैं, हम लोग वी नॉट गो टू लोकल प्लेयर्स जिनका क्वालिटी हमको मालूम है, जो डाइसी है जिनका प्रोडक्ट्स मार्केट में या उसमें मिलेगा, सो वी वॉन्ट टू ऑपरेट बिकॉज ये शो हमारा इंटरनेशनल फेयर है जो हम लोग यहाँ पे लेके आए हैं, तो उनको ब्रांड के हिसाब से हमको भी बहुत रेप्यूटेड ब्रांड्स ही रखने पड़ते हैं, जो एक्चुअली इंडस्ट्री में इसमें कुछ निगेटिव नहीं हो, बिकॉज वो बेबी के लिए है, तो इसके लिए हम लोग बहुत एथिकली एग्जीबिशन को ट्रीट करके एग्जीबिटर्स को वैसे फिल्टर करके लेते हैं। सर लास्टली UVM अब नेक्स्ट कौन सा इनिशिएटिव लेकर आने वाला है, ये तो हो गया बच्चों के लिए, और कौन से नए प्रोडक्ट्स आने वाले हैं? आज UVM आज इंडिया में 16 अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में शो कर रहा है, लेकिन ये साल हम लोग ऑलरेडी 3 नए शोज़ ला रहे हैं, एक तो है वर्ल्ड का बिगेस्ट कॉस्मेटिक शो कॉस्मो रॉफ, वो जो सिर्फ लास वेगस इटली में बलोनिया में और हांगकॉन्ग में हो रहा है, वो मैं 3 साल से इनफैक्ट वर्क कर रहा था, वो फाइनली अग्री होके हम लोग भी ये शो कॉस्मेटिक शो कॉस्मो रॉफ लॉन्च करें इंडिया में, सितंबर में लॉन्च हो रहा है, और दूसरा शो हम लोग जो लॉन्च करें फूड एंड होटल शो, बिकॉज आप देखिए फूड इंडस्ट्री बहुत बढ़ रही है, इंडियंस आर ऑल्सो टेकिंग ऑन लॉट ऑफ इंटरनेशनल क्विजिन, सो प्लस इंडियन फूड इज ऑल्सो गोइंग ग्लोबल नाउ, तो वो सारा फूड एंड होटल शो एक हम लोग लॉन्च करें, वो भी एक हमारा ग्लोबल शो है जो पूरा वर्ल्ड ओवर होता है, वो हम लोग इंडिया में लेके आ रहे हैं, और एक पैकेजिंग शो रहा है, बिकॉज आज पैकेज गुड्स में बहुत सारा जा रहा है, पहले हम लोग कैसे ओपनली अवेलेबल प्रोडक्ट्स लेते थे, अभी पैकेजिंग का बहुत इंपॉर्टेंस बढ़ गया, सो पैकेजिंग करके हम लोग शो लॉन्च करें, तो ये 3 अलग अलग शोज हम लोग ये साल लॉन्च करें।